दोस्तों, तो आज मैं फ्राई चिकन चिली बनाने जा रही हूँ। इसके पिक्चर में देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है। तो अपना गरम ज़रूर ट्राई करिए रेसिपी और वीडियो का अंत तक देखिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए मैं दिखा देती हूँ क्या क्या ले रही हूँ इसे बनाने में। चिकन मसाला है, चिकन चिल्ली मसाला 2 चम्मच है, 2 चम्मच नमक है, कश्मीरी मिर्च पाउडर है 2 चम्मच, आधा चम्मच हल्दी पाउडर है। तो चलते हैं मिलाने चिकन में मसाला। देख सकते हैं इसमें मिक्स कर रहे हैं। विनेगर है 2 चम्मच डाल दिए, 1 चम्मच सोया सॉस है, 1 चम्मच चिल्ली सॉस है, 1 चम्मच चिकन पाउडर डाल रहे हैं, 1 चम्मच चिल्ली मसाला डाल रहे हैं, 1 चम्मच नमक डालें, अपने स्वाद के अनुसार डालें, कश्मीरी मिर्च पाउडर डाल रहे हैं, एकदम थोड़ा सा हल्दी डाल रहे हैं और आदि लहसुन का पेस्ट 1 चम्मच डाल रहे हैं। इसको अच्छे से मिक्स कर देना है। देख सकते हैं अच्छे से मिक्स हो चुका है। 10 मिनट के लिए इसको ढक के रखना है। देख सकते हैं 10 मिनट हो चुका है। अब चलते हैं बनाने। गैस जला लिए हैं, कढ़ाई चढ़ा दिया, 2 मिनट गर्म होने दें। देख सकते हैं 2 मिनट हो गया है। रिफाइंड डाल रहे हैं, गर्म होने दें। देख सकते हैं गर्म हो चुका है। अब इसमें फ्राई करेंगे, इस तरह डाल के फ्राई करना है। इसी तरह डाल के सबको फ्राई करना है। देख सकते हैं 2-3 मिनट छोड़ दिए थे। अब इसको उलट रहे हैं, अच्छे से उलट देना है सबको। कलर चेंज हो गया है, देख सकते हैं अच्छे से उलट देना है। देख सकते हैं हो चुका है, ब्राउन हो गया है। हम निकाल रहे हैं इसको। देख सकते हैं इसी तरह सबको फ्राई कर लेना है। सब फ्राई कर लिए हैं उसी तेल में और बना रहे हैं। इसमें प्याज डाल रहे हैं, अच्छे से ब्राउन होने तक चलाते रहना है। देख सकते हैं कलर चेंज हो गया है। अब इसमें टमाटर डाल रहे हैं, शिमला मिर्च डाल रहे हैं, आदि डाल रहे हैं, मिर्चा डाल रहे हैं। सबको फ्राई करना है इसमें। देख सकते हैं सब हो गया है। इसमें मसाला डालेंगे, लहसुन आदि का पेस्ट है डाल रहे हैं, एकदम थोड़ा सा हल्दी डाल रहे हैं, चिकन मसाला डाल रहे हैं, चिल्ली मसाला डाल रहे हैं, नमक डाल रहे हैं, अपने स्वाद के अनुसार डालें, कश्मीरी मिर्च पाउडर डाल रहे हैं,
अच्छे से इसको मिक्स कर देना है। 5 मिनट तक भूजना है इसको अच्छे से। देख सकते हैं 5 मिनट हो चुका है। विनेगर डाल रहे हैं, सोया सॉस डाल रहे हैं, चिली सॉस डाल रहे हैं, टमाटो सॉस डाल रहे हैं। अच्छे से इसको मिक्स कर देना है। 5 मिनट तक इसको पकाना है। देख सकते हैं 5 मिनट हो गया है, पक चुका है। अब इसमें चिकन डालेंगे। देख सकते हैं चिकन डाल दिए हैं। इसको अच्छे से मिक्स कर देना है। अच्छे से मिक्स करके 5 मिनट तक इसको ढक के छोड़ देना है। उसके बाद गैस बंद करना है। देख सकते हैं हो चुका है। तो गैस बंद कर रहे हैं। देख सकते हैं अच्छे से हो चुका है। इतना टेस्टी लग रहा है देखने में। अब गैस बंद कर रहे हैं और चलते हैं बाउल में निकालने। रेडी हो चुका है, सर्व कर सकते हैं। तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें, अपने दोस्तों में शेयर करें रेसिपी। थैंक यू।